زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام جب ظہور کے لیے بارہ جب نتر سنا سب سے پہلے تو خالق کے نام سے جیسے بنا انسان اس کریم پروردگار اس خالق اس مالک اس رازق اس عزیز پروردگار کا شکریہ ادا کرتے ہیں اتنا شکر کا جتنا کہ اس کی ذات لائق شکر ہے اس نے ہمیں یہ برکت کو مہینہ عطا کیا یہ اپنی رحمتیں ہمیں عطا کی اپنی مغفرتیں ہمیں عطا کی یہ ماہ مبارک سے آپ جس کی ایک گھڑی جو ہے سال بھر کی باقی ہر اس وقت سے افضل ہے کہ انسان اس کا شمار نہیں کر سکتا. خالق کائنات نے روزہ فرض کیا اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا اے بندہ تو میرے لیے روزہ رکھ اگر تو میرے لیے میری تشکر کے لیے روزہ رکھے گا تو یہ جان لے کہ اس کا اجر میں تمہیں دوں گا. یہاں پہ یہ بات بہت عجیب بات ہے کہ اتنے فرشتے ہیں اتنی مخلوق ہے جہاں پہ آپ کو پاکی بائلات کرتے ہیں تو وہاں پہ اجر لکھنے والے اتنے فرشتے ہیں, لیکن یہاں پہ اس کی بات کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں اس کا اتنا اجر تمہیں دوں گا کہ میری مخلوق میں سے کوئی ایسی مخلوق نہیں ہے جو اس کا اجر گن سکے. تو اس کا اجر اگر تم کوئی دے سکتا ہے تو میں ہی دے سکتا ہوں, اور اس کو گن سکتا ہوں اسے میں ہی گن سکتا ہوں, اتنا زیادہ اجر و ثواب ہے. خدا نے ہم کو کرم کیا لطف کیا کہ ہمیں اس نے یہ بابرکت ساعتیں نصیب کی, ہم اس کے مہمان ہیں اور اس کے در پہ رہے اور اس کے سامنے گڑ گڑائے, روزے بھی رکھے, نمازیں بھی پڑھی, ذکر اذکار بھی کیے. پروردگار اگرچہ وہ اس قابل نہ تھے کہ وہ تیری معیار پہ ٹکڑے اترتے, لیکن تیری رحمت اس قابل ہے کہ تو ہمیں بخش سکتا ہے. ہمارا کام تھا اپنے آپ کو جھکا دینا, ہمارا کام تھا تیرے دروازے پہ آ جانا, پروردگار ہم نے اپنا کام کیا, تجھے تیرے کام سزاوار ہے. تو نے ہم سے کہا کہ مجھ سے مانگو میں عطا کروں گا, ہم نے ہاتھ بلند کیے تیری رضا میں, تیرے حکم پہ ہم نے اپنی حاجات تیرے حضور رکھی, ہم نے اپنی جن تمنا تیرے حضور رکھی, ہم نے طلب استغفار کیا تجھ سے, ہم نے توبہ کی, ہم نے اپنے گناہوں کو قبول کیا, ہم نے گریہ زاری کی, ہم نے تیرے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کیا. پروردگار ہم یہ در سکتے تھے اب تیرے شایان شان ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ جو تو کہتا ہے تو تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. تو نے کہا استجب ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا, مجھے پکارو میں جواب دوں گا. اور تو کتنا کریم پروردگار ہے, ہم گناہگار تھے, ہم روح سے آ تھے, ہم بدبخت تھے, تو نے ہمارے بخت جگا دیا, تو نے ہمارے وہ تمام گناہوں کو معاف کر دیا. تیرے اس ماہ مبارک ماہ رمضان کے صدقے میں تو نے ہمارے اوپر کتنی آفتیں ڈال دی, تو نے ہمارے وہ تمام جسم کے تمام بلاستوں کو دور کر دیا. تو کتنا کریم پروردگار ہے کہ تو نے ہمیں نوازا, کہ تو نے اپنے جنت کے دروازے ہمارے لیے کھول دیے, جہنم کے دروازے کو بند کر دیا. تو نے ہمیں اتنے پیارے ہاتھی عطا کیے جنہوں نے بند کر کے ہمیں بتایا کہ اے مومنوں ایسے کرنا ایسے کرنا, خدا کا قرب حاصل ہو جائے گا, ہم تیرا شکر نہیں ادا کر سکتے. پروردگار ہم نے اپنا کام کیا ہے تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. آج بھی یہاں سوالی ہیں یہاں پہ سائل بیٹھے ہیں, یقیناً جب آپ ہاتھ اٹھاتے ہیں تو یہ اللہ کی عظمت کا اعلان کر رہے ہیں اور اپنی کمزوری کا یہاں پہ آپ
उसको कंट्रोल कर रहे हैं कि मेरे हाथ खाली है परवरदिगार, मेरे इख्तियार में कुछ नहीं है, मेरी कुदरत में कुछ नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। इतनी नेमत के बावजूद, इतनी ज्यादा रिस्क के बावजूद, इतनी ज्यादा मुझे तूने दुनिया का इज्जत इनाम दिया है, इतनी फजीलतें अता की है, उसके बावजूद मेरे हाथ खाली है, मेरी झोली खाली है। अगर किसी चीज का सहारा तो तेरा सहारा है। अच्छी जाने जाओ, जन्नत बहुत आसान है हमारे लिए। आप हाथ फैलाते हो तो यकीनन आप अल्लाह ताला के सामने अपनी आजिज़ी का जब इजहार करते हो ना, तो साथ साथ अल्लाह की अज़मत का भी ऐलान कर रहे होते हो कि हमारे इख्तियार में तो कुछ नहीं है परवरदिगार, लेकिन सारा इख्तियार तेरे पास है, सारी अज़मत तेरे पास है। अगर अता करने वाला कोई है तो तू है, तू ही सब कुछ देने वाला है। यकीनन अज़ीज़ाने गिरामी, ये बरकतें, ये वो महीना जिसके अंदर अल्लाह ने अपना फैज जारी किया कि सारे साल रहमतें नाजिल होती हैं, लेकिन सारा साल इंसान को रहमतें तलाश करनी पड़ती हैं। ये माह मुबारक से वो महीना था जिसके अंदर रहमतें को इंसान को तलाश करती हैं। अल्लाह ताला इंतजार कर रहा है इनको, कौन साहिब है जो मेरे दरवाजे पे आता है, कौन है जो मुझे पुकारता है, मैं उसकी दुआ के बदले देता हूँ और करीम परवरदिगार हमें माफ करने के बहाने तलाश करता है। करीम है वो, हम पे करम करना चाहता है, हम गाफिल हैं, हमें वो जितनी मार्फत होनी चाहिए वो मार्फत नहीं है। हम दीन इस्लाम को नहीं जानते, हम अहले बैत को नहीं जानते, हम कुरान को नहीं जानते, जबकि रसूल खुदा ने कहा था हमने दो चीजों को सौंप के गए थे। उन्होंने तो ये भी फरमाया था कि हत्ता कि ये वापस मुझ तक पलटेगी, कहां पे हो सकते, ये कभी चिंता नहीं हो सकती। और हमने मुलाहिजा भी किया था, करबला में इमाम हुसैन का तो जज़ीर सर कटवा किया था, लेकिन सर हुसैन से तलावत जारी सारी थी, ये कभी एक दूसरे से जुदा नहीं हुए। हम जो मुहिब्बाने अहले बैत बनने का दावा करते हैं, हमारे लिए जीने छोड़ के गए थे, लेकिन माजरत के साथ हमने जिस तरह कुरान को लेना था वैसे कुरान को ना लिया, जैसे अहले बैत को हमने समझना था, उनकी सीरत को अपनाना था, उस पर अमल करना था, हमने वैसा नहीं किया। हमें जरूरत थी कि इस्लाम की तालीमात देखिए, अल्लाह ताला का हुक्म आया तुम रसूल पढ़ो, पूछो तुम्हारा रसूल तुम्हें दे, मेरा रसूल तुम्हें दे, वो दे लो। और जब चीज जिस जिस चीज से मना करे उससे रुक जाओ, यही इस्लाम है। हमें हुक्म दिया गया था रोजे रखो, हलाल चीजों से बचो, मुबाह चीजों से बचो, मकरूह चीजों से बचो। और जो प्रैक्टिस हमें दी गई इस मुबारक महीने में कि ये एक महीने की प्रैक्टिस तुम्हारे लिए पूरे साल के बाकी जो 11 महीने उनके लिए काफी है। अब फिर ये 11 महीने गुजरेंगे तो दोबारा से फिर यही अमल करोगे तो अल्लाह ताला के करीब हो जाओगे, तुम्हारी जिंदगी बढ़ जाएगी। बस जाने के नाम माह से आम का आज आखिरी जुमा है, आखिर जुमा था। अपने सहाबी जाबर से कहते हैं, जाबर आज तुम्हारे श्याम का आखिरी जुमा है और इसको विदा कर लो, इसको विदा कर लो, खुदाफिस कह लो। कहा दुआ करो कि ऐ परवरदिगार, ये मेरा आखिरी माह मुबारक ना हो, ये मेरे आखिरी माह रमजान के रोजे ना हो, अगले साल फिर तौफीक देना कि मैं माह रमजान के रोजे रख लूं। और फिर
فرمایا کہ آج یہ دعا کرو کہ اے پروردگار مجھ پہ رحم کرنا اور مجھے ان میں سے قرار دینا جن پہ تو نے رحم کیا ہے, اور اگر میں اس دنیا میں نہ رہوں تو میرا شمار کو میں مت کرنا جن پر تم نے رحم نہیں کیا, تیری رحمت سے تمہیں ڈھونڈ گیا ہے. اس نے خدا فرما کہ تم یہ دعا کرو گے نا تو دو چیزوں میں سے ایک چیز تمہیں ضرور حاصل ہوگی. فرمایا تو پہلی چیز یہ کہ اللہ تعالیٰ اس دعا کے صدقے میں تمہیں اگلے سال تک زندگی عطا کرے گا, تو اگلے سال تم ماہ رمضان کو پالو. اور دوسری چیز یہ کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت تمہارا مقدر ہو جائے گی. یقیناً عزیزانِ گرامی, اگرچہ ہم وہ حق کی عبادت ادا نہیں کر سکے لیکن ہمیں ماہ صیام جیسے شروع ہوا تو آپ کے سامنے وہ روایات اور خطبہ شعبانی آپ کے سامنے پیش کیا گیا تھا کہ ماہ صیام کا فلسفہ کیا ہے, تو ہم نے نتیجہ لیا قرآن کی آیات یا الذین آمنوا کتب علیکم صیام کما کتب من قبلکم لعلکم تتقون, کہ ماہ رمضان کے روزے رکھنے کا جو فلسفہ یہ ہے, اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم متقی بن جاؤ, تم پر پھر دار بن جاؤ. پتا اللہ کو بھی ہے کہ میرے آپ کے لیے, میرے انسانوں کے لیے, اس مخلوق کے لیے مشکل ہے, اس لیے اللہ کا لفظ استعمال کیا کہ شاید کہ تم متقی بن جاؤ. اسلام نے خدا نے توفیق دی, اس کے لیے ہم نے روزہ رکھا, اللہ تعالیٰ نے ہم پہ اپنا انعام اکرام جاری رکھا. اب وقت شروع ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو ٹیسٹ کرنا ہے, اپنا امتحان لینا ہے, اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ جو فلسفہ ماہ صیام تھا, روزہ تھا, آیا میں وہاں تک پہنچ چکا ہوں, کیا میں نے وہ برائیاں وہ خطائیں جو میں کرتا تھا کیا میں نے وہ کرنا چھوڑ دی, کیا میں نماز سے بھاگتا تھا, اللہ تعالیٰ نے ماہ صیام میں میرے اندر یہ ماہ دخل کیا کہ عبادت کی طرف میری رغبت تھی, نیکیوں کی طرف میں بھاگ بھاگ کے جاتا تھا, ماہ صیام ختم ہو رہا ہے, کیا ابھی بھی میرے اندر وہ چیز باقی ہے, کیا ابھی بھی میں ہر کام رضائے خدا کے لیے کر رہا ہوں کہ میں دکھاوے دوں گا, دکھانے کے لیے میں نے شروع کر دیا, کیا میری نماز کے اندر وہ سکون ہے وہ جو دل کو مجھے لذت محسوس ہوتی تھی نماز پڑھتے ہوئے, کہ ایسے اذان ہونے سے پہلے دل کرتا تھا آج دل کرتا مسجد میں جا کے پڑھوں, جماعت کے ساتھ پڑھوں, ابھی وہ لذت باقی ہے کہ ختم ہو گئے, کیا وہ نماز فجر کے لیے باقاعدگی سے اٹھنا, اس سے پہلے نماز تہجد کو پڑھنا, کیا میرے لیے ابھی بھی وہ ذوق شوق باقی ہے کہ ختم ہو گیا, سارا سال نمازیں نہیں پڑھی ہیں, زکات پڑھنا شروع کر دی تھی ماہ صیام میں, کیا ابھی بھی مجھے وہ میرا دل کرتا ہے. عزیزانِ گرامی, تقویٰ, متقی, برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا, ہر کنارے ہر وہ لباس ریشم کو کانٹوں سے بچا کے گزرنا, جی دنیا کی جتنی برائیاں ہیں اپنے آپ کو اس سے بچانے کا فن سکھایا جاتا ہے اس ماہ صیام کے اندر. آیا میں اس کو اپنا سکا ہے کہ نہیں, میں نے وہ فن سیکھا ہے کہ نہیں. عزیزان اللہ, یہ وقت ہے کہ ہمیں اپنا محاسبہ کرنا شروع کر دینا چاہیے. انسان ہے, گناہ بھی کرے گا, لیکن عزیزان اللہ انسان بکام ہے, کوشش کرنا, دعا کیا کرے پروردگار ہمارے تو خطا تذرے میں اضافہ فرمائے, خدا ہمارے اعمال کو قبول کرے اور ہمت دے کہ ہم اس کی معصیت سے بچ سکیں. کل روز عید ہے, عید الفطر کہا گیا, یعنی وہ عید جہاں پہ آپ کھا پی کے آتے ہیں, آپ فاقے سے نہیں ہوتے, یہ عید آپ میں نے نہیں قرار دی ہے, اس کو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ مومن کے لیے انعام کا دن ہے,
और सुबह हो तो अल्लाह के फरिश्ते गलियों में खड़े होकर आवाज लगाते हैं, ऐ बंदो अल्लाह के से इनाम लेने के लिए जल्दी करो। और जो इनाम मौला फरमाते हैं, ये इनाम दुनिया के बादशाहों जैसा इनाम नहीं है, बल्कि अल्लाह ने इस दिन को इनाम करार दिया है और खालिस मोमिनीन के लिए और अहले बैत के लिए अजमत का दिन करार दिया है, उनके लिए शर्फ का दिन करार दिया। इसलिए कहा गया इस दिन अपने आप को आमादा करो, गुस्ल किया जाए, पाको पाक कीला लिबास पहना जाए, सफाई लिबास मुस्तहब है, सफेद पगड़ी पहन के आया जाए, नंगे पांव आए जाए, तकबीर कहते आए, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाह की अजमतों का ऐलान करते आए, और अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा के दुआ करने का दिन है, मुनाजात का दिन है, शुक्र का दिन है कि परवरदिगार तेरा शुक्र के हमने माह सियाम को तेरी अता के साथ, तेरी हम पे नजर करम के साथ हमने उसको खैर आफियत से पूरा किया, और अल्लाह ताला इनाम दे रहा है। ऐसी जाने दे रहा हूं आज ये रविश, आज से आप देखना शुरू कर देंगे, मैं हर जुमे पे माह सियाम में ये बात करता हूं कि वो सिलसिला जो है हमारे मोमिनीन के अंदर को जारी सारी हो जाता है, जिशियां दिखेगी ईद है जी। अजीजा ने कहा अगर ईद का मतलब मासियत है, खुदा को नाराज करना है कि हाँ मैंने आज है वो जो जिस चीजों से खुदा ने मुझे मेरे ऊपर हराम करार दी है, मैंने वो काम करने हैं, मैंने अपना महरूम को देखना है, मैंने शराब जोड़ी करनी है, मैंने जनाकारी करनी है, मैंने पत्कारी करनी है, असी जाने ग्राम में फिर यकीनन ये ईद ऐसे नहीं मनाई जाना और ऐसे मनाना हराम है। लेकिन दूसरी तरफ अगर यही ईद से मुराद अल्लाह ताला की रजा हासिल करना है और जिस तरह मुस्तहबात को पूरा करते हुए अल्लाह के हुजूर आना है, तकबीरें बुलंद करते हुए अल्लाह की अजमत का ऐलान करते हुए और बुलंद आवाज से उसका इकरार और ऐलान करते हुए आना है, और बच्चों को शफकत करनी है, बड़ों का एहतराम करना है, अपने से नीचे जितने अफराद हैं उनके ऊपर करम करना है, हाँ कभी हराम नहीं फरमाते हैं दिन ईद का दिन है जिससे वो मासियत नहीं करता है, लेकिन वो शख्स ईद वाले दिन मासियत करे अपन तो मोमिन नहीं है, और अगर वो करता है तो फिर उसकी कोई ईद नहीं है, वो अपनी अयाशियां कर रहा है, खुदा की रजा के लिए कुछ नहीं कर रहा, वो बाइस आदाब तो होगा बाइस सवाब नहीं होगा, वो पूरे माह सियाम की जो मशक उससे करवाई गई है उसने उससे कुछ नहीं सीखा है। तो अजीजाने गिलानी हमें मुहासबा करना है, हमें देखना है कि हम अल्लाह ताला को कितना राजी करते हैं। हमने माह सियाम में एक चीज सीखी, वो ये सीखा कि खुदा के वजूद का इकरार किया हमने जिसको भुला बैठे थे, यकीनन खुदा मौजूद है हर जगह पे है, जहां कोई नहीं है वहां खुदा है, लेकिन हम लोग खुदा बैठे थे। माह सियाम ने हमें दर्श दिया कि जब तुम तन्हाई के अंदर हो तुम्हारे सामने हलाल चीज पड़ी है जिसको तू खा सकता है, लेकिन तेरा हाथ नहीं पड़ता है, तू गुनाह करना चाहता है तू नहीं करता है, तेरा हलाल रिश्ता तेरे सामने है लेकिन तुझसे दूर होता है कि नहीं मैं हालत रोजा से हूं भाई, कोई नहीं देख रहा ना, कोई नहीं देख रहा, अल्लाह को देख रहा है। ये सबसे पहली और बेहतरीन जो हमें नेमत मिली है वो खुदा के वजूद का इकरार है। तो अभी जाने चाहिए अपनी जिंदगी में लागू कीजिए इसको कि जब भी कोई ऐसा काम करो जिसमें अल्लाह की नाराजगी का खौफ हो तो उससे फौरन से पीछे हट जाओ। मैं कहा करता हूं अल्लाह कितना करीम है, कितना लतीफ है कि अल्लाह ताला ने हमारी जिंदगी में इतनी नेमतें रखी हैं कि उनका हिसाब मुमकिन नहीं है। हमने शिकवे बहुत किए खुदा से,
हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास ये नहीं है, ये नहीं है, क्यों मुझे इंसान का शुक्र है तो भी जाता हूं। हाँ तो जब एक नेमत मिल गई दूसरे की वो फरमाइश करेगा, तीसरे की वो उधर तीसरी चौथी तरफ जाएगा, जगह में इंसान कभी राजी नहीं हुआ है। लेकिन माहिश्याम के अंदर अल्लाह ताला ने उसको इस तरह मुतवज्जे कर दिया है कि देख तेरे हाथ में तेरा कंट्रोल है, ये हाथ मैंने स्पीड ब्रेकर बनाया होगा, ये कदम मैंने स्पीड ब्रेकर बनाए हुए हैं कि कहीं मासियत की तरफ ना उठे, गुनाह की तरफ ना पड़े। ये हाथ किसी मुट्ठी सख्त हो सकती है, ये खुदा की नेमत है, स्पीड ब्रेकर है। देखो यहां से बच जाना, हाँ यहां से भी निकल गया, फिर अल्लाह ताला ने हम पे लुत्फ किया, हमने हम पे होंठ अदा किए और होंठ अदा करके मुंह बंद कर लो, लोगों हराम हराम मत जाने देना, वो चीज जो हराम है मत अंदर मुंह में जाने देना। हाँ जबरदस्ती दांत है, फिर आप तुम्हारी हिम्मत है दांत तक दांत दिए, फिर नाक के सुराख नीचे दिए कि सुन के पहचान लेना कि ये चीज कौन सी चीज में खा रहा हूं, फिर अपना सभी बढ़कर जबान दिया, जबान से पाए फेंक देना, फिर हलक दिया है, हलक के इधर रोक के बाहर फेंक देना। कितने अल्लाह ताला ने स्पीड ब्रेकर हमें अता किए हैं कि हाँ तुम हराम से बच जाओ। अजीजाने गरामी हम लोग नहीं परवाह करते, लेकिन याद रखिएगा जो माल हराम का एक लुकमा हम खाते हैं, आयमा से रिवायत है कि एक माल हराम का लुकमा 40 दिन तक दुआ कबूल नहीं होने दे, फिर हम कहते हैं दुआएं मांग मांग थक गए हैं लेकिन दुआएं कबूल नहीं होती। भाई कैसे हो जब पूरा जिस्म का कोष जो है वो हराम माल से परवान चढ़ा है, मखलूक माल से परवान चढ़ा है, तो ऐसे असर तो सामने आएंगे। असीजा ने जरा में हमें गुनाहों से बचने का दर्श दिया गया, हमें खुदा को मानना है, वो बात ला शरीक उसको यकीन रखना है। अजीजाने गिरामी हम लोगों से तो उम्मीदें रख सकते हैं, उम्मीद ही होती है ना कि पता नहीं मुझे अता करता है कि नहीं देता या नहीं देता, हाँ लेकिन अल्लाह से उम्मीदें नहीं लगानी चाहिए, अल्लाह से यकीन लगाना चाहिए। जब भी यकीन की सरहद पर पहुंचोगे, इस मियार पर पहुंचोगे, तो हर चीज तुम्हारे लिए आसान होती चली जाएगी, हर चीज पर खुदा पर भरोसा करोगे और यकीन रखोगे, तो फिर ये वो कहा गया कि अगर किसी मुर्दे के ऊपर 70 दफा आप सूरह फातिहा पढ़ो और तो उठ के बैठ जाए ताज्जुब ना करो, रसूल अल्लाह 70 दफा कहा अगर यकीन के साथ एक कदम भी पढ़ दो मत उठ के बैठ जाए। इसी जाने गिराने हम लोग खुदा को फरामोश कर चुके हैं, खुदा जो हाजिर नाजिर है, जो देख रहा है, जो राजिक है, जो मालिक है, जो खालिक है, सब कुछ अदा करने वाला है, हमारे पास जो कुछ भी है वो खुदा का है और खुदा के लिए है, खुदा की तरफ चले जाना है। हम में से कोई चला जाता है हम कुर्फन कर देते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हमें अपनी जिंदगी के अंदर इसको अपनाने की जरूरत है, याद रखिए हमारा कुछ भी हमारा नहीं है, सब अल्लाह का है और अल्लाह की तरफ लौट के चले जाना है। ये दुनिया दारुल इब्तिला है, इम्तिहान की जगह है, इधर दिल नहीं लगाना है। हमारे इमाम मौलाना मोमिनीन अली ने उतार रसूलुल्लाह को तीन तलाकें दी हैं कि जिसके बाद रुजू नहीं किया जा सकता। हमारा इमाम जो है वो तो दुनिया तलाके दे और हमारा दिल करे कि हम दुनिया में बस जाए। अजीजाने गिरामी माल हलाल कमाना ये भी इबादत है, अपना दिल जो माहिश्याम में हमने आदि बनाया है कि खुदा की इबादत में ये मशगूल रहे ना, हम दिन देखते थे कुरान की तिलावत पढ़ करते थे ना, हम रात देखते थे हम कभी कुरान की तिलावत करते थे, लालची था ना कि एक आयत पढ़ते हुए और अपने कुरान का सवाब मिल रहा है। अजीजाने गिरामी
ना पढ़ी जा पूरा पूरा सारा, लेकिन कम से कम एक एक आयत रोजाना जरूर तलावत कीजिए। क्यों? रसूलुल्लाह ने भी कहा वाला मेरे मोमिनीन नबी, कहीं ऐसा ना हो कि कुरान को तुम तर्क कर दो और बाकी लोग इसको अपना के तुमसे आगे निकल जाए। आज हमारे सामने इसराइल के पानी में कुरान की एक आयत ही थी, एक आयत लेकिन इंसान इलामासा इंसान के लिए बस कोई कुछ है जिसके लिए वो कोशिश करता है, उसने कोशिश शुरू कर दी, एक ढल लिया दो ढल लिए, और आज बस्तियां आज पूरा फलस्तीन जो है आपके सामने इसराइल फैलता चला जा रहा है। उन्होंने अपनाया है, उन्होंने कोशिश की, आज उनके सामने पूरा मुल्क है, सुपर पावर है आपके सामने, और फलस्तीन के मजलूम अमान इसलिए मुसलमान क्यों बचा क्या है? वजह सिर्फ ये कुरान से जुड़ी है, उन्होंने कुरान को अपनाया है और हमने कुरान को भी छोड़ दिया। जिनकी मार्फत हमें हासिल करना चाहिए थी, जिन पे जो हमारे असूल में से एक असूल है कि इमामत हमें कदर हम ईमान रखते हैं। अजीजाने ग्रामी, अगर आप अपने घरवालों में झांक के देखिएगा कि हम कितना जानते हैं, कहीं को तो पूरा नाम नहीं आता होगा, कहीं को नहीं पता वो कब आए, कैसे आए, क्या किया। हाँ, उनकी अजमत क्या है, हम क्यों होते हैं, क्यों उनका जिक्र करते हैं, इसमें नहीं पता है। वो उर्फन चंद चीजें जो बयान की जाती है उसके अलावा हमने कभी उनकी सीरत का मुताला करने की जहमत नहीं की है। जरा हमें अगर ईमान रखना है तो असूलुद्दीन का, यहां पर जब असूलुद्दीन बताए जाते हैं तो उसके अंदर ये चीज रखी जाती है कि देखो इसके ऊपर सबसे पहले तुम्हारे पास दलील होनी चाहिए, दलील के साथ यकीन होना चाहिए, यकीन के बाद तुमने ईमान लेके आना है, इसके बाद जो भी कहेगा नमाज अपना असूलुद्दीन से देखते हैं। तो इमामत असूलुद्दीन में से है। आज जरूरत है कि हम आयमा अलैहिस्सलाम की जिंदगी का मुताला करें, आज जरूरी है हम कुरान को समझें और कुरान के अहकाम को समझें, और इस्लाम की जो इब्तदाई चीजें कम अज कम हमें पता होनी चाहिए। कभी कहीं पर फंस जाओ तो पूछ लें कि आज मुसलमान क्यों होता है, तो कम अज कम बताने चाहते हो इस्लाम का भ्रम रह जाएगा। कभी कोई पूछ लें कि हाँ शिया कौन होते हैं, तो कम अज कम शिया के असूलुद्दीन आपको आते हो ये शिया ये होते हैं बता बता, तो भ्रम रह जाएगा। अजीजा ने जरानी बहुत से आदा हमने खामियां है, जब इंसान है तकाकार है, हम लोग कामिल नहीं है, नबी कामिल है, अंबिया कामिल थे। अजीजा ने जरानी दुआ जल्द से जल्दी आदि के लिए 5 दफा बाबा अकलंदर सलामान।